हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हरीश। दोस्तों, अगर आपका लैपटॉप या फिर कंप्यूटर स्लो काम कर रहा है और आप चाहते हैं कि आप उसकी रैम को इंक्रीज़ कर लें, दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर की रैम को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सभी टाइप के वीडियोज़ हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे। और दोस्तों, बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, तभी आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आएंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे जो लैपटॉप की रैम है वो 2 GB की है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको अपने डेल के इस लैपटॉप की रैम को इंक्रीज़ करके दिखाऊंगा। और दोस्तों, इस लैपटॉप का जो मॉडल नंबर है वो है इंस्पायरन N5050। दोस्तों, रैम अपग्रेड करने से पहले आप चेक कर लीजिए कि आपका लैपटॉप कौन सी रैम को सपोर्ट करता है। जैसे कि ये वाला लैपटॉप DDR3 रैम को सपोर्ट करता है जिसकी स्पीड 1333 मेगाहर्ट्ज़ है। दोस्तों, इस मॉडल के अंदर रैम के स्लॉट्स इस कीबोर्ड के बैक साइड में हैं। तो सबसे पहले हमें इस कीबोर्ड को हटाना होगा और इस कीबोर्ड को हटाने के लिए आप सिंपली एक स्क्रू ड्राइवर को यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 4 लॉक हैं, तो हमें सबसे पहले इन लॉक को हटा के और इस कीबोर्ड को बाहर निकालना होगा। और इसके बाद दोस्तों, ये कीबोर्ड की वायर सर्किट बोर्ड के साथ कनेक्टेड है, तो इसको आप यहाँ से हटा लीजिए। और दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रैम का पहला स्लॉट है और ये रैम का दूसरा स्लॉट है। तो अब इसमें आप सिंपली इन लॉक्स को हल्का सा पीछे कीजिए और ये रैम को आप ऐसे यहाँ से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे लैपटॉप के अंदर 2 GB की रैम यहाँ पे इंस्टॉल थी और इसको मैं अब दोबारा से इसमें डाल देता हूँ। दोस्तों, मैंने ये 4 GB की रैम जो कि सेम DDR3 1333 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड के साथ मैंने ये परचेज़ की है और इस रैम को अब मैं अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों सिंपली आप इसको यहाँ पे इस स्लॉट के अंदर इंसर्ट कर दीजिए और ये जो लॉक हैं इनको ध्यान से आप इसमें यहाँ पे लगा लीजिए स्क्रू ड्राइवर के थ्रू। और दोस्तों, इसके बाद कीबोर्ड को इस तरह से फिट कर दीजिए। और दोस्तों, इसके बाद जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पहले 2 GB की रैम थी और अब यहाँ पे ये जो स्पेस है ये 6 GB आपको टोटल शो हो रहा है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वो वीडियोस हिंदी लैंग्वेज में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।